दुकान पर भीड़ कम थी। तभी एक औरत की जोरदार एंट्री हुई। सीधी काउंटर पर आकर बोली, भैया आधा किलो चना, आधा किलो मूंग और आधा किलो मसूर का दाल एक थैले में डालकर दे दो। दुकानदार बोला, लेकिन माँ जी सब मिक्स हो जाएगा। औरत मुस्कुराते हुए बोली, कोई बात नहीं बेटा, घर में 3-3 बहुएं खाली बैठी रहती हैं, मिलकर अलग कर लेंगी। सब सामान एक थैले में डालकर दुकानदार फिर पूछा, माँ जी और कुछ चाहिए? औरत बोली, हाँ 3 किलो गेहूं भी उसी में मिक्स कर दो। दुकान वाला मन ही मन में सोचने लगा, क्या पागल औरत है, और अंत में बोला, माँ जी टोटल 1340 रुपए हो गए। औरत जल्दी से बोली, पैसे तो मैं नहीं लाई हूँ बेटा, बाद में दे दूंगी। दुकानदार बोला, माँ जी मैं तो आपको जानता भी नहीं, उधार नहीं दे सकता। औरत बोली, अगर उधार नहीं दे सकते तो अपना सामान वापस रख लो।